बीते शुक्रवार से राजधानी रांची में बादलों की चादर देखने को मिल रही है। रांची के लोगों को तो गर्मी से राहत मिलती हुई नजर आ रही है, पर राज्य के अन्य जिलों में हीटवेव का अलर्ट एक बार फिर जारी हुआ है। पलामू, गढ़वा, देवघर, जामताड़ा, दुमका, गोड्डा, पाकुड़, कोडरमा, हजारीबाग, चतरा और साहिबगंज में आने वाली कुछ दिनों तक हीटवेव चलने की आशंका जताई गई है। इन जिलों में उमस भरी गर्मी पड़ने की आशंका है। इधर कुछ इलाकों में बादल रहने की भी संभावना है, जिसके बाद आने वाली 20 से 23 मई के बाद मौसम में एक बार फिर बदलाव देखने को मिलेगा। ऐसे में आपके इलाके का टेम्परेचर फिलहाल 40 डिग्री के पार है या नहीं, अब हमें कमेंट कर जरूर बताएं।